ઉદયન કેર દ્વારા કેર લિવર્સના આર્થિક સશક્તિકરણ પર ત્રીજી રાઉન્ડ ટેબલ કોન્ફરન્સનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું તો જિલ્લા બાળ સુરક્ષા એકમના મંગળવારે અમદાવાદમાં એડવાન્સિંગ ધ ઇકોનોમિક એમ્પાવરમેન્ટ ઓફ કેર ઇન ગુજરાત આ વિષય પર ત્રીજી રાઉન્ડ ટેબલ કોન્ફરન્સનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું આ કાર્યક્રમનો ઉદ્દેશ કેર લિવર્સ સરકાર દ્વારા સમર્થિત કેર સિસ્ટમમાંથી બહાર નીકળતા યુવાનો દ્વારા સામનો કરવામાં આવતા પડકારોને પહોંચી વળવાનો અને તેમના સર્વાંગી વિકાસ અને આર્થિક સ્વતંત્રતા માટે આફ્ટર કેર સપોર્ટ સિસ્ટમને મજબૂત કરવાનો હતો માઇક્રોન ફાઉન્ડેશન દ્વારા સમર્થિત ઉદયન કેરની પહેલ બે હજાર ત્રેવીસથી ગુજરાતમાં હરણફાળ ભરી રહી છે જેણે છ જિલ્લાના ચારસોથી વધુ યુવાનોને હકારાત્મક અસર કરી છે કેરલીવસ એવા યુવાનો છે જેઓ

स्वतंत्र संक्रमण करने in New Delhi. अब ये संस्था तीस साल पुरानी है और हम लोग फोर्टीन स्टेट्स में काम कर रहे हैं हम अलग अलग मुद्दों पे काम करते हैं जैसे चाइल्ड प्रोटेक्शन उसके अलावा ये हमारे मेन दायरे हैं एंड देन वी हैव अ वेरी बिग एडवोकेसी एंड रिसर्च डिपार्टमेंट सो वी आर वर्किंग ऑन ऑल दीज फील्ड्स आज जो हम यहाँ पे एकत्रित हुए थे इसके पीछे ये रीज़न है जो बच्चे संस्थाओं में रहते हैं जब वो अट्ठारह के होते हैं उनको संस्था छोड़ना पड़ता है या जो बच्चे जिनको पीएम पी स्कीम के अंडर फंडिंग मिल रही होती है और पन बच्चे उनको 18 के बाद गवर्नमेंट से फंडिंग नहीं मिलती है लेकिन जैसा कि आप और हम सब जानते हैं 18 की उम्र में कोई भी बच्चा अपने आप अपने पाँव पे कैसे खड़ा हो पाएगा और ये बच्चे आम बच्चों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा ट्रामेटाइज होते हैं अपने माँ बाप को खो देना अपने आप में ही एक बहुत बड़ी ट्रॉमा है उसके बाद जीवन इनका रुक रुक के चल रहा होता है और किसी तरह वो अठारह तक पहुँचते हैं और तब तक संस्था को छोड़ने का टाइम आ जाता है या गवर्नमेंट की फंडिंग बंद हो जाती है तो हम लोगों ने इसका इसको कहा जाता है आफ्टर केयर आफ्टर एटीन जो प्रोग्राम है उसका नाम है आफ्टर केयर तो हम लोगों ने ये भी देखा कि आफ्टर केयर लॉ में तो प्रस्क्राइब है लेकिन वो हर बच्चे को नहीं मिल पा रहा है हर यूथ को नहीं मिल पा रहा है बहुत कम उसके लिए यूथ को उसके लिए एलिजिबल पाया जाता है तो हम लोगों ने ये प्रोग्राम चालू किया यहाँ पे गुजरात में पिछले कई सालों से पिछले एक साल से माइक्रॉन इसको फंड कर रहा है दो से ज़्यादा यूथ हम लोगों ने यहाँ गुजरात में जो कि छः डिस्ट्रिक्ट से आए हैं इन सारे यूथ की हर तरह की उनकी जो उनकी ज़रूरतें थी उनको समझा चाहे वो अकोमोडेशन की नीड हो मेंटल हेल्थ नीड हो एजुकेशन वोकेशनल ट्रेनिंग उनकी लाइफ स्किल्स बढ़ाना इन सारी चीज़ों पे उनके साथ काम किया